ઉપલેટા સમસ્ત મેમન જમાત દ્વારા રમઝાન ઈદની ધામધૂમથી ઉજવણી કરવામાં આવી રાજકોટ જિલ્લાના ઉપલેટા શહેરમાં રમઝાન ઈદ નિમિત્તે દરેક મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા ઈદની શાનદાર ઉજવણી કરવામાં આવી હતી આજે રમઝાન રમઝાન માસ પૂરો ઈદનો પવિત્ર દિવસ હોય અને દરેક મુસ્લિમ સમાજના લોકો દ્વારા વહેલી સવારે મસ્જિદોમાં તથા ઈદગાહ મસ્જિદ પર ઈદની નમાઝ પઢી ભેદભાવ કે તકરાર ભૂલી એકબીજાને ગળે મળતા હોય છે અને સર્વે મુસ્લિમ સમાજ એકત્રિત થઈ ઈદની ભાવભેર ઉજવણી કરવામાં આવેલ છે ઈદગાહમાં શેરે કાજી મૌલાના બિલાલ ઈદની નમાઝ પઢાવી અલ્લાહની બદગી करेल ने दरेक माटे दुआ करेल तैयार बाद तमाम भाइयों एक बीजा साथे गड़े मड़ी छूटा पड़ेल आज ना प्रसंगे पुलिस खाता तरफ से सारो बंदोबस्त माटे समस्त मेहमान जमात तरफ से आभार मानवा मा आवेल अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू मैं मौना बिलाल अहमद रज़ी खतीब इमाम जामा मस्जिद काजी शहर उपलेटा इस वक्त मैं और मेरे साथ शहर के बहुत सारे जिम्मेदारान लोग भी हैं आज ईद उल फितर का बहुत ही मुबारक और मसूद दिन है जिस दिन का मतलब ही खुशी है ईद का मफहम है खुशी और रसोल्ला सल्ला ने ईद की बड़ी फजीलत बयान फरमाई है आज हमको खुश होना अपनी खुशी को दूसरे को तकसीम करना यही सही मानों में हम लोगों के लिए ईद है और आलम इस्लाम है जहाँ कहीं भी मुसलमान बसते हैं सब लोग आज एक दूसरे से खुशी का हमदर्दी करते हैं खुशी का इजहार करते हैं यही रसूल करीम सैद आलम सल्ला तसम का तरीक़ा है रसोल्ला सल्ला वसम ने इशात फरमाया इस्लाम के पैगम ने इशात फरमाया कि ईद के दिन अपने और बेगाने सब के साथ खुश दिली से मुलाकात किया जाए मुसाफ़ा किया जाए और गरीबों के साथ हमदर्दी किया जाए अगर कोई बीमार है उनकी आयात किया जाए कोई परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर की जाए कोई मुसीबत ज़दा है उनकी मुसीबत को दूर की जाए और एक दूसरे के साथ बहुत ही मिलनसारी से खंदा पेशानी से पेश आया जाए यही इस्लाम का नज़रिया है यही इस्लाम का पैगाम है इस मुबारक और मसूद दिन में मैं आलम इस्लाम को आलम इस्लाम के सभी मुसलमान को मुबारकबाद पेश करता हूँ और खसूसियत के साथ हमारे शहर के तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ उन लोगों का जिन लोगों ने ईदगाह में हर तरह से साथ दिया खास करके हमारे उपलेटा शहर के पुलिस खाता जिन लोगों ने बहुत अच्छा अहतमाम किया है हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं और रब करीम की बारगाह में आलम इस्लाम के हर मोमिन के लिए दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम ईद सईद के मुबारक दिन के सदके में सभी लोगों को बार बार इस तरह खुशियाँ देखना नसीब फरमाए अल्लाह ईद ईद मुबारक भावेश गोहिल ए बी फोर्टी एट न्यूज उपलेटा